तो गाइस कैसे है ब्लॉग। तो गाइस अभी मैंने एक वीडियो बनाई है और एक वीडियो मतलब अभी एक वीडियो मैंने एंड करी, एक वीडियो चालू कर रहा हूँ अभी। तो गाइस बारिश आ रही थी, बारिश की वीडियो बनाई थी अभी मैंने। अगर उस वाली वीडियो में मैंने बताया था कि मैं बंदर वाली वीडियो बनाऊँगा अभी। बस सबसे पहले मैं उस वीडियो को डालूँगा, फिर ये वीडियो डालूँगा। बस अभी एक वीडियो नहीं डाली है, तो वैसे अब आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ बंदर। तो शायद ही दिखेगा आपको। गई दिख तो मेरे को रहा है, थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा है गई। शायद आप देखो, दिख रहा हो तो आपको। दिख तो मेरे को भी नहीं रहा, लेकिन 10x 9.9x पे कर दिया कि मैंने तब भी नहीं दिखा। बस अब तो बारिश मजे लो, बंदर को तो छोड़ो। भाई इसी बहाने एक और वीडियो बन गई बारिश वाली। वाह गाइस बहुत मस्त मौसम हो रहा है। जैसे आप भी जयपुर में रहते होंगे ना, तो आपको भी पता, आपकी भी बारिश आ रही होगी अभी। ये देखो क्या मस्त मस्त छींटे गिर रहे हो फोन के ऊपर। ज़्यादा नहीं करूँ बस, शायद अब आपको दिख सकता है। बस देखो किस पहले तो वहाँ बैठा था बंदर, वहाँ फिर वहाँ से उठ के बस मेरे को ना यहाँ से जाते हुए दिखा था। मैं तभी वीडियो बनाना चाहती हूँ। वही थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा है मेरे को, ऐसा लग रहा है कि है। आप देख लेना वो तो, मैं एडिटिंग करूँगा तो मैं भी देख लूँगा। अभी तो आप देखो हिल जाए पेड़ गई, हवा से हिल जाओ, लेकिन नहीं गई। वहाँ पे बंदर बैठा है। तो गाइस बंदर को तो छोड़ते हैं। भाई आपको मैं नीचे जाता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। अभी ना थोड़ी देर पहले बारिश हुई थी, अभी ना 12-1 बजे है ना, और अभी दोबारा चालू थी। अभी 2 बज रहे हैं, 2:30 हो रहे हैं, 2:30 हो रहे हैं। तो भाई तो मस्त बारिश हो रही है जयपुर के अंदर। अगर आप भी जयपुर में रहते होंगे तो आप भी इस मौसम का आनंद उठाना, मज़े लेना इस मौसम के। गाइस आप भी हरा भरा सा होगा पेड़। गाइस वो तो फ़ोन में दिख रहा है, ऐसा नहीं है, ऐसे भी हरा भरा सा दिख रहा है, लेकिन ये नहीं है। बस ये भी बहुत हरा भरा सा दिख रहा है। बस ये तो है नहीं बिल्कुल हरा भरा सा, तब भी हरा सा दिख रहा है बहुत ज़्यादा। तो एकदम नीचे चलता है, एक बार दूर से ऊपर जाके दिखा देता हूँ आपको मैं। वो देखो क्या मस्त तेज बारिश हो रही है, बहुत तेज बारिश। अब धीरे हो गई। गाइस मज़े आ रहे हैं एकदम वीडियो बनाने में। ऐसे मौसम में वीडियो शूट करने में मज़ा है ना जो। ओ भाई मैं सोचा कि कम होगा, थोड़ी बारिश कम हो गई होगी, तो इसलिए मैं ज़्यादा गीला हो गया, फ़ोन गीला हो गया थोड़ा सा। तो गाइस अभी क्या मस्त मौसम हो रहा है। तो जब तक ये बारिश चल रही है ना, तो इसमें है ना गाइस जब तक ये बारिश आ रही है इसमें, तब तक है ना बताऊँ, वीडियो को है ना चला पकड़ के रखूँगा फ़ोन को जब तक वीडियो चलती रहेगी। उस वीडियो को चालू करने से पहले गाइस मेरी वीडियो को लाइक करा करो, सब्सक्राइब करा करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करो, कमेंट करा करो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब दोनों करा करो। तो अब मैं गाइस उसको चालू करता हूँ। मैं अब गाइस बारिश जब तक आ रही है ना गाइस, जब तक मैं ना बताऊँ फ़ोन को ऐसे पकड़ कर ही रखूँगा। तो गाइस मैं सबसे पहले नीचे चल रहा हूँ, नीचे वाली छत से बनाऊँगा ये वीडियो। तो गाइस अब चालू कर दिया मैं। अब गाइस मैं कुछ बोलूँगा नहीं, गाइस बोलूँगा मेरे मन में तो। गाइस बारिश रुकेगी नहीं ना गाइस, जब तक है ना गाइस मैं ना वीडियो को चालू करके रखूँगा। गाइस आज मेरा चैलेंज है ये कि ना बताऊँ, जब तक बारिश है ना, जब तक है ना गाइस मैं ना तो फ़ोन को ऐसे पकड़ के रखूँगा हाथ में। लेकिन गाइस अरे यार तेज़ हो गई, और अरे यार गाइस फ़ोन में बैटरी भी नहीं है। गाइस अब मैं क्या करूँ, गाइस वीडियो बनानी है। तो इस वीडियो को गाइस मैं ना
रात को अपलोड नहीं करूँगा, इस कल सुबह अपलोड कर दूँगा इस वीडियो को। तो गाइस अभी बना रहा हूँ ना मैं, तो इसको मैं कल अपलोड करूँगा। तो गाइस अभी तक बारिश का आनंद उठाओ। गाइस आज 16 जुलाई है ना। गाइस 15% का आ गया मैसेज। लेकिन चैलेंज है जैसे पूरा आज ना पूरी बैटरी ख़त्म हो जाए, लेकिन बस जब तक बारिश चलेगी ना, जब तक गाइस मैं ना मतलब वीडियो बनाती लिखूँगा। गाइस अब चलाते रखते हैं इसको। अरे यार ख़त्म ही नहीं हो रही, ख़त्म हो जाओ यार। गाइस नहीं होने वाली अब तो, इतनी तेज़ और आ गई बल्कि अब कब आवाज़ आ रही होगी तो। अब आसमान में जूम करते दिखाता हूँ। 10x पे कर दे बस पूरा। मेरा हाथ देखो कैसा दिख रहा है। हाथ में मैं कभी है ना ऐसी वीडियो बनाऊँगा, बस जूम कर दूँगा पूरा है ना कैमरे से, बस पूरा जूम कर दूँगा है ना, फिर हाथ के अंदर जो भी होता है ना वो दिखाऊँगा, ब्लॉग बनाऊँगा मैं पूरा। लेकिन गाइस मेरे पास तो 2 फ़ोन है ही नहीं, एक ही फ़ोन है, चैनल भी एक ही है, बस फ़ोन है कि तो चैनल भी एक ही है गाइस। तो हाँ गाइस मैं उस वीडियो को रात को अपलोड कर दूँगा है ना। तो उस वीडियो को तो गाइस मैं ना रात को अपलोड कर दूँगा है ना, फिर है ना मतलब रात को अपलोड नहीं करूँगा, रात को बनाऊँगा है ना। भाई एक मेरे पापा जी का फ़ोन है, उससे बनाऊँगा, उससे जूम करके बताऊँगा है ना। और इस वाले जिस फ़ोन से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उस फ़ोन से मैं वीडियो शूट करूँगा। तो अगर अभी आप बारिश के आनंद लो और मैं वीडियो बनाने का आनंद लेता हूँ। तो देखो आप, हाँ गाइस मैंने अभी आपको बोला लाइक सब्सक्राइब करो। फिर आप सोचते होंगे कि ये तो लाइक सब्सक्राइब के लिए बोलता है, वीडियो तो बनाता नहीं। लेकिन मैं ना मतलब आज ना पहली बार ही बोल रहा हूँ वीडियो की लाइक सब्सक्राइब करने के लिए। मैं कभी बोलता नहीं हूँ, मैं लाइक सब्सक्राइब बढ़ नहीं देना इसलिए। फिर मेरे जल्दी से जल्दी 1K सब्सक्राइबर करवा दो प्लीज़, ताकि मेरा है ना ट्रायल यूट्यूब है, इसके अंदर मैंने ना मतलब 100 के सब्सक्राइब कर लिए ना। तो मैंने ना बताऊँ फिर ये मैं आपको ये बातें मैं किसी और ब्लॉग में बता दूँगा। आप तो अभी बारिश का आनंद उठाओ और मैं वीडियो बनाने का आनंद उठाता हूँ। वैसे अभी ये चीज़ तो अभी मैंने बोली थी तो दोबारा बोल दी, लेकिन आपका आनंद उठाओ बारिश के। गाइस बारिश आ रही बहुत तेज अब। आपको बारिश के आनंद यहाँ से आएंगे अब। गाइस वीडियो बनाने के लिए देखो क्या क्या करना पड़ेगा, देखो कैसे खड़ा मैं अभी बारिश के अंदर। देखो गाइस बारिश यहाँ तक आ गई पूरी, और देखो हवा चल रही है, हवा के ऐसे आ रही है बारिश, सीधे ऐसे जा रही है ना, ऐसे यूँ देखो ये आ रही बारिश। अरे मैं गीला नहीं हूँ, इतना तो गीला नहीं होगा, बैठ ही है तो बनाता हूँ पूरा। उधर बैठ के बनाते, लेकिन वहाँ पे गीला हो गया। उधर से आता सीन तो बढ़िया मस्त वाला, आहा मज़े आ रहे हैं, ठंडी ठंडी आ रही है हवा। अरे यार कब बंद होगी बारिश, तब तक मैं अब तो चैलेंज ले लिया मैंने। भाई आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दो। अब 1K सब्सक्राइबर करवाने के लिए मैं तभी आपको बार बार बोल रहा हूँ, मतलब 1K सब्सक्राइबर करवा दो गाइस। मैं ना बताऊँ हर संडे को है ना, हर संडे को तो नहीं, कभी कभी संडे को है ना तो कोई कहीं घूमने वाली जगह पर लेके जाऊँगा, मतलब जाऊँगा मैं तो वहाँ पे ब्लॉग बनाऊँगा। तो गाइस ये संडे आ रहा है ना, इस बार तो पक्का ही है, मैं आपको ना कोई बढ़िया सी जगह लेके जाऊँगा, लेके नहीं जाऊँगा, वहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग करने जाऊँगा। तो गाइस अभी देखते कौन सी वैसे अभी देख मेरे को लगा कि कौन सा मेरे पीछे अब सीढ़ियों में डर भी लग रहा है। गेट को ढक देता हूँ मैं एक बार, डर लग रहा है मेरे को तो। वीडियो कॉलिंग बंद आ जाता है, अगर बंद हो गया। अब आप बारिश के आनंद उठाओ, ले मतलब उठाओ क्या। गेट को देखो पकड़ रखा है मैंने, कोई आ ना जाए। देखो अच्छा गाइस मुझे डर लगता है, मैं ना डरो
पोक एक नंबर का। अगर आप आनंद उठाओ बारिश के, मैं खड़ा रहता हूँ। वैसे मैं इसको स्पीड में कर दूँगा, मैंने जो बीच बीच में बोलूँगा ना सब पड़ जाएगा, फिर बोलने का फ़ायदा ही नहीं, तो चुप रहते हैं। बारिश का आनंद उठाओ, पानी की आवाज़ का आनंद उठाओ। और मगर अब मैं बोलूँगा नहीं, कोई काम होगा तो ही बोलूँगा। आज गाइस मैंने आज चैलेंज ले लिया ना कि बारिश रुकेगी नहीं जब तक मैं वीडियो बना के आऊँगा, है ना। पर उसकी तो कोई टेंशन नहीं, बैटरी पूरी डिस होने वाली है इसकी तभी। तो भाई मैं वीडियो बनाता रहता हूँ फिर भी। मेरी चैलेंज गाइस में से ना, वैसे ये बात नहीं है कि मैं बनाऊँ नहीं आपके लिए, बैटरी है ना खत्म हो जाएगी इसलिए अभी मैं ना गाइस कर रहा हूँ जब, लेकिन गाइस बनाना पड़ेगा आपके लिए। सब्सक्राइब चाहिए तो गाइस मेहनत तो करनी पड़ेगी, फ्री में थोड़ी ना आ जाते हैं सब्सक्राइबर। बस वीडियो ऐसे ही बनाओ बेकार सी, बस ख़त्म। पहले है ना गाइस मेरे है ना एक दो में तीन सब्सक्राइबर बढ़ते थे पहले, अब देखो 100 हो गए। तीन एक सब्सक्राइबर्स है ना गाइस, मेरे 100 सब्सक्राइब कंप्लीट हो गए। लेकिन गाइस मेरा अभी ट्रायल यूट्यूब है, अगर मेरा ट्रायल यूट्यूब अच्छा गया ना तो मैं जीएल अकाउंट खुलवाऊँगा किसी ना किसी से। तो अभी ट्रायल है, ट्रायल के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस कर दिया ना मैंने तो मैं जीएल खोल सकता हूँ अकाउंट। मेरे को लग रहा है कि ना मतलब मम्मी पापा जी ने बोला था कि बताऊँ ना बताऊँ 1 के सब्सक्राइबर मेरे कंप्लीट हो जाएंगे ना, तब तो है ना बताऊँ मेरे को 100-200 रुपये मिल जाएंगे। वो पता नहीं, वो यूट्यूब पे से देख के बताएं, वो भी उनको शायद उन्हें यूट्यूब पे देख के बताया है, तब खुद को पता था। लेकिन गाइस आप बारिश के आनंद उठाओ, मैं वीडियो बनाने के आनंद उठाता हूँ। बार बार मैं यही बोले जा रहा हूँ और मज़ा आ रहा है बोलने। गाइस आप वीडियो देखते रहो और मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, देखते रहो क्या गाइस। ये वीडियो भी मैं 26 जून को बना रहा हूँ, है ना। तो ये वीडियो मैं डालूँगा 27 जून को, बस कल ही तो है 27 जून। तो गाइस रात को ना गाइस मैं जूम वाली वीडियो बना दूँगा। वैसे अभी बना लेते हैं, अगर बारिश देख के आप बोर हो गए होंगे। देखते हैं अभी जा रही है गंदी सी स्क्रीन दिख रही, स्क्रीन बोल रही है स्क्रीन को। जैसे देखते हैं, अरे पापा वाले फ़ोन में ज़्यादा जूम होगा, उसमें से बनाएंगे वीडियो, तो रहने देते हैं अभी। भाई वीडियो बनाने के चक्कर में आने लगी, मतलब सांस क्या खांसी आने लगी। बस पूरे 13 मिनट हो गए मेरे को, बस आज है ना, देखते हैं हम कितने। और अब थोड़ी सी बैटरी बची है, अब क्या करूँ मैं। चैलेंज मेरे को लगता है कि मैं चैलेंज हार जाऊँ। वो कुछ बंदर मैं ना, मेरे को लग रहा है, देखो मैं दिखाता हूँ आपको भी जूम करके, नहीं देख कर, देखो ये बैठा। अरे बंदर वाली वीडियो ही है। अरे बंदर को तो दिखाया नहीं मैं, बारिश को दिखाने लग गया। देखो ये बैठा, ये रहा इधर बैठा ना, काला सा। अरे आपको बंदर दिखाते हैं अभी, जूम पूरा, बहुत दूर बैठा है वो, एक गली छोड़ के बैठा है वो, एक घर है। बंदर को छोड़ते बंदर तो ऐसे दिखता रहेगा। और वो बैठा काले रंग का, देखो ये देखो ये बैठा। भाई मेरे को देखो पास से दिख रहा, फ़ोन के अंदर नहीं दिख पाएगा। अगर एक बंदर आता है ना, वैसे आप सोचते होंगे कि वैसे बंदर आते हैं ना, तब एक बंदर आता है सबसे पहले, फिर बहुत सारे आते हैं। लेकिन गैस बताऊँ, एक बंदर कभी ना कभी है ना, एक बंदर कभी नहीं आता, बहुत सारे बंदर आते हैं। एक बंदर आते हैं, बहुत सारे बंदर आते हैं, लेकिन आज पता नहीं क्या है, बहुत सारे बंदर नहीं आए। गैस बढ़िया है हमारी, गैस खतरनाक होते बंदर बहुत ज़्यादा, मेरे को डर लगता है गैस बंदर से। जिसको बंदरों से डर लगता है गैस अभी है ना कमेंट करना, अभी नहीं वीडियो को अपलोड करूँगा तब
अपलोड करने के बाद कल करना कमेंट कि वीडियो भी कल डालूँगा मैं सुबह सुबह। अगर मैं सुबह है ना बताऊँ वीडियो नहीं ये वाली सीक्रेट है गाइस, मैं नहीं बताऊँ किसी को ये। अगर मैं तो सारी सीक्रेट बता दूँगा तो बचेगा ही क्या। दोबारा से बंद करके दिखाते हैं। अरे मुझे पता नहीं कब से बैठा होगा इधर, मुझे पता ही नहीं है। लेकिन अब चुप रह जाता हूँ मैं, इतना बोल रहा हूँ। सोच रही हूँ कितना बोलता है ये पागल। ऐसा कमेंट मत कर देना गाइस। आज आपको पानी की आवाज़ आ रही हो ना तो सुनना एक बार। गाइस आपको गाइस कुछ लोग हैं ना इस वीडियो को देखने के बाद बोलेंगे भाई तू बोलने देगा तभी तो मैं बोलूँगा, हाँ सुनूँगा मतलब। गाइस जिसको है ना पानी की आवाज़ आए ना तो है ना कमेंट करना। गाइस मैं आपको सुना दूँ एकदम बिल्कुल चुप रह के। एकदम चुप बैठा हूँ मैं, आवाज़ आ रही हो तो गाइस कमेंट कर देना आप। गाइस मैं चुप ही बैठा दूँगा। गाइस मैं इसको है ना स्पीड में कर दूँगा है ना। अभी जो मैं बोल रहा था ना इतनी देर से उसको तो नहीं करूँगा है ना, उसको तो मैं नहीं करूँगा है ना। जैसा मैं चुप बैठा लूँगा ना, जैसा मैं देखो कैसे बैठ गया चुपचाप बैठ गया है ना। अब मैं कुछ मुँह से बोलूँगा, चेन लगा ली मुँह पे। अब मैं बोलूँगा नहीं गाइस, दिखा रहा हूँ ना बहुत देर से दिखाता दूँगा फिर है ना इसको स्पीड में कर दूँगा मैं। वैसे अब हिलूँगा भी नहीं। गाइस मैं इधर आ गया क्योंकि गाइस मेरे को डर लग रहा था। चल बंदे देखो कैसे कर रहे हैं। यहाँ पे देखो क्या हाल बच गया। मैं वो चुप नहीं हूँ ना गाइस, कितना खतरनाक मौसम हो रहा है। ये देखो ऊपर वाली छत का हाल देखते क्या हो गया। ओ भाई इस छत का तो बुरा हाल हो गया। आप सोच रहे होंगे कि अभी इसने तो बोला था ही चुप दूंगा, मैं बिल्कुल हिलूंगा नहीं। गाइस ऐसा हो ही नहीं सकता। फोन गीला हो गया वीडियो बनाने के चक्कर में। अगर गलती से ना अगर वीडियो को बंद होने का बटन दब गया ना पूरी मेहनत चल जाएगी मेरी। साफ ही नहीं करता चलो मैं तो फ़ोन को। तो बंद कभी से दिख ही जाए तो आपको ऐसा कर लेते हैं। हाँ बस वो देखो वो बैठा। अब वो नीचे चल के दिखाते हैं। अभी आपको मैं दिखाता हूँ बाहर का सीन। अरे ये फंस गई बस बीच के अंदर। जहाँ से पहले बस चले गई है। बस कुछ बच्चों की जो स्कूलें खुल गई है, बच्चा तो मैं भी हूँ। लेकिन अगर जब मेरी तो 3 जुलाई से खुलेगी, मतलब जुलाई से नहीं, मैं 3 अगस्त को खुल जाएगी। जून जुलाई जून जुलाई कर दो। वाह भाई देखो जुलाई जून जुलाई जून जुलाई अगस्त बोल दिया कहीं मैंने। अरे अगस्त मत समझना, अरे मैं गलती से बोल दिया, मुँह से निकल गई थी। गाइस देखो दानिश जैन ऐसी गाड़ी थी दानिश जैन के पास में, उस गाड़ी में ही मरे, वैसी गाड़ी में ही मरे थे दानिश जैन। उनकी डेथ हुई थी ऐसी गाड़ी में ही। वैसे अब नीचे चलते हैं। भाई 20 मिनट होने वाले हैं और ये बारिश तो रुकने का नाम नहीं साड़ी। वैसे बंदा देखो कहाँ बैठ गया इस गेट के ऊपर। वो देखो गेट तो है क्या, दिख रहा है क्या? अरे यार कूद गया यार गलत टाइम पे। ये कहीं ना कहीं तो दिख ही जाएगा आपको। हिलता हिलता हुआ दिखाना है आपको गाइस मेरे को। मतलब बारिश की भी आनंद लेते रहो और बंदर को भी देख लेना। अरे गाइस अरे यार वो आ रहा है, इधर आ जाएगा गाइस। मैं वीडियो बनाना बंद करता हूँ। बंद तो नहीं करता, देखो
उस जगह पे आएगा बंदर अभी, देखें उस जगह पे आएगा शायद से भी। उस जगह पे आगे ना मैं भाग जाऊँगा और इस वीडियो को भी एंड कर दूँगा। मुझे डर लग रहा है। और दिल में से धक धक, बस दिल में से धक धक हो रहा है। तो बंदर दिखाऊं, मेरे को नहीं जान से आ रही, बस बंदर बहुत खतरनाक होते हैं।